हेलो फ्रेंड्स, क्या आपके जबड़े में यहाँ पर दर्द होता है? क्या आपको भोजन खाते समय या फिर पूरा मुंह खोलते समय यहाँ पे क्लिकिंग साउंड के साथ कुछ होता है, दर्द सा बना रहता है? फ्रेंड्स, अगर हाँ तो इस कंडीशन को TMJ डिसफंक्शन कहते हैं या फिर टेम्पोमैंडिबुलर जॉइंट डिसफंक्शन कहते हैं। फ्रेंड्स, इस कंडीशन में क्या होता है कि आपके जो जबड़े की बोन होती है और आपके सर की बोन दोनों के बीच में एक जॉइंट बनता है। उस जगह पे इन्फ्लामेशन होने की वजह से या फिर जो वहां पे लिगामेंट्स होते हैं उनके ढीले होने की वजह से यह कंडीशन डेवलप होती है। VS फिजियोथेरेपी क्लिनिक में इस कंडीशन का ट्रीटमेंट उसके साथ साथ रिहैब की पूरी व्यवस्था है। अगर आप इस कंडीशन से परेशान हैं तो हमसे जुड़ें और अपनी प्रॉब्लम से छुटकारा पाएं। थैंक यू।